ऑस्कल्टेशन ऑफ द हार्ट हमारा सेकंड टॉपिक है अभी कार्डियोवैस्कुलर फिजियोलॉजी में। इसमें बेसिकली आपको एरियाज बताई हुई हैं जो आपने जिसके ऊपर आप हार्ट के डिफरेंट साउंड्स को सुन सकते हैं और उसे ऑस्कल्टेट कर सकते हैं। ऑस्कल्टेशन बेसिकली उस प्रोसीजर को कहते हैं जिसमें आप अपना स्टेथोस्कोप इन कुछ एरियाज के ऊपर अगर आप रखेंगे और उनको ध्यान से सुनेंगे तो आपको अलग अलग तरीके के साउंड्स मिलेंगे। क्योंकि हार्ट में 4 वॉल्स होते हैं तो उनके कोरिस्पॉन्डिंग 4 साउंड्स मिलेंगे आपको और 4 एरियाज बताई हुई है उसी के हिसाब से इसको एपीटीएम के जो निमोनिक्स यहाँ रखते हैं। ए से ए टू पी जो है राइट टू लेफ्ट एंड देन फ्रॉम पी टू एम ऊपर से नीचे फ्रॉम अप टू डाउन। तो फ्रॉम राइट टू लेफ्ट एंड अप टू डाउन इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं कि ए टू पी राइट टू लेफ्ट होगा और फिर टी से एम अप टू डाउन होगा। बेसिकली ये आपके वॉल्स के इनिशियल्स भी हैं। एओर्टिक वॉल्व हो गया, पल्मोनिक वॉल्व हो गया, ट्राइकस्पिड हो गया और माइट्रल हो गया। तो विजुअल रिप्रेजेंटेशन इसकी इस डायग्राम के अंदर है। किधर किधर आपको ये मिलेंगे। आपको जो माइट्रल है, माइट्रल एरिया है, वो आपको एपिक्स हार्ट के एपिक्स के साइड पे मिलता है जो कि मिड क्लेविकुलर लाइन होती है, फिफ्थ लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस। ट्राइकस्पिड जो है वो लेफ्ट स्टर्नल लाइन होती है, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस। एंड देन पल्मोनिक वॉल जो होता है वो सेकंड लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस होता है। एओर्टिक जो होता है वो राइट होता है। तो पेपर में ये इंटरचेंजेबली आते हैं। ज़रूरी नहीं है कि बुक में जो एरिया लिखी हुई है वो एरिया पेपर में आए। ये इन्होंने एरिया मार्क की हुई है पूरी, इस एरिया में कभी कहीं पे भी आ सकते हैं, लेकिन जो जनरल डिस्क्रिप्शन है इसकी वो ये है जो मैंने आपको बताई है, इस एरिया में आता है। यहाँ पे ये लिखा हुआ है लेफ्ट स्टर्नल ऑफ बॉर्डर और ये माइटर एरिया एपिक्स है। तो अभी इनके हवाले से जो डिफरेंट पैथोलॉजीज़ हैं वो यहाँ पे सारी मेंशन्ड है। ज़रूरी नहीं है कि ये सारी याद की जाए। ये जैसे जैसे आप पढ़ाई करेंगे, अपनी तैयारी में आगे बढ़ेंगे तो आपको ये वैसे ही आ रहा होगा। अभी इसको याद करना फ़िज़ूल है। लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर की एक पैथोलॉजी को याद कर लें कि लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर पे आपको हाइपरट्रोफिक कार्डियोमायोपैथी मिल सकती है। सिस्टोलिक मर्मर होता है, इसको याद कर लें। ये इम्पॉर्टेंट है, इसको आइडेंटिफाई करना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है एग्ज़ाम के ऊपर कुछ स्टूडेंट्स के लिए। अब मैन्यूअर्स बताए हुए हैं, ये सबसे इम्पोर्टेंट हाईलाइट है इस वीडियो का। मैन्यूअर्स और इनके चेंजेस को याद करना बहुत इम्पोर्टेंट है। अब सबसे पहले तो आपने हम वो मैन्यूअर्स देख लेते हैं जो प्रीलोड को बढ़ाते हैं और उसके बाद हम वो मैन्यूअर्स देखेंगे जो आफ्टर लोड को बढ़ाएंगे। प्रीलोड को बढ़ाने वाले जो होते हैं वो पैसिव लेग रेस हो गया, आपका स्क्वाटिंग हो गया। ये जो 2 मैन्यूअर्स है या तो प्रीलोड को बढ़ाते हैं। सबसे ज़्यादा जो बढ़ाता है वो आपका पैसिव लेग रेस है, क्योंकि स्क्वाटिंग जो है वो आफ्टर लोड भी बढ़ाता है। तो जो बेसिक प्रीलोड का मैन्यूवर है वो पैसिव लेग रेस। इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं कि क्योंकि जब जब टांगे ज़्यादा हाइट पे रेस की जाती है किसी भी टेस्ट के दौरान या किसी भी एक्सरसाइज के दौरान, तो जब लेग्स को ऊपर रेस किया जाएगा, मिसाल के तौर पे अगर ये पेशेंट शिपाइन पोजीशन पे है एग्जामिनेशन टेबल, अगर आप इसके लेग्स ऐसे रेस करेंगे तो जो ब्लड है वो वापस हार्ट की तरफ आ रहा है, वापस बॉडी की तरफ आ रहा है। ब्लड ग्रेविटी की वजह से हमारे पैरों तक होता है या लोअर बॉडी में ज़्यादा होता है, और फिर जैसे आप जो लेग्स को रेस करते हैं तो ब्लड पूरा बॉडी की तरफ आता है या हार्ट की तरफ आता है। तो उस तरीके से आप याद रख सकते हैं कि पैसिव लेग रेस जो है वो पीलोड बढ़ाता है। ज़्यादा ब्लड हार्ट की तरफ आएगा तो पीलोड में काउंट होगा। अच्छा, अब आफ्टर लोड जो मैन्यूवर्स बढ़ाते हैं उनकी बात करते हैं। हैंड ग्रिप जो है वो आफ्टर लोड बढ़ाता है। की वजह ये है कि जब आप किसी चीज़ को ग्रिप करेंगे जोर से तो वहाँ पे उस तरफ वेसल्स की कंस्ट्रक्शन हो जाएगी। उस तरफ वेसल्स की कंस्ट्रक्शन हो जाती है जैसे कि हैंड ग्रिप किसी भी अपर एक्सट्रीमिटी में। तो
इससे प्रेशर बढ़ जाता है, सिस्टमिक वैस्कुलर रेजिस्टेंस बढ़ जाता है और उससे जो है ब्लड वापस जो प्रेशर होगा बॉडी का, सिस्टमिक वैस्कुलर रेजिस्टेंस मैंने आपको बताया था कि वो आफ्टर लोड पे डिपेंड है, या आफ्टर लोड उस पर डिपेंड करता है या वो आफ्टर लोड पे डिपेंड करता है, दोनों इंटरचेंजेबल है। तो क्योंकि एस वी आर बढ़ जाएगा तो आफ्टर लोड भी बढ़ जाएगा और इससे जो है चेंजेस आएंगे हार्ट। आगे देखते हैं हम लोग। स्क्वाटिंग एक इम्पॉर्टेंट प्रिंसिपल है। स्क्वाटिंग से क्या होता है कि स्क्वाटिंग एक फुल बॉडी एक्सरसाइज, तो क्योंकि ये एक एक्सरसाइज पोजीशन भी है तो इससे आप ये याद रख सकते हैं कि आफ्टर लोड जो है वो इससे बढ़ता है, अब प्रीलोड भी इससे बढ़ता है। ये याद रखना इम्पॉर्टेंट है। उसको हम उस तरीके से याद रख सकते हैं कि क्योंकि आप स्क्वाटिंग में लेग्स जो होती है वो चेस्ट के करीब आती है, जो आपके थाइज होते हैं, जो आपके लेग्स होते हैं वो चेस्ट के करीब आते हैं स्क्वाटिंग पोजीशन में। तो हम उस तरीके से याद रख सकते हैं क्योंकि टांगे फिर से चेस्ट के करीब आ रही है तो पेलोड बढ़ रहा है, और क्योंकि वो एक एक्सरसाइज पोजीशन है तो ऑफलोड बढ़ रहा है। तो उस तरीके से आप उसको याद रख सकते हैं, ये एक इम्पॉर्टेंट मैन्यूवर है, याद रख। फिर एक स्ट्रैंडिंग वेसेल्वा फेज। अच्छा, वेसेल्वा के डिफरेंट फेज होते हैं, दो होते हैं, एक स्ट्रेन फेज होता है और एक रिलैक्सिंग फेज होता है। आपको यहाँ पे सिर्फ स्ट्रेन फेज याद रखना है, और ये बेसिकली दो मैन्यूवर है, एक तो स्टैंडिंग है और एक वेसेल्वा स्ट्रेन फेज। स्टैंडिंग में वही वाला कॉन्सेप्ट अप्लाई करेंगे कि टांगे जो है वो बॉडी से दूर जा रही है, पेशेंट बिल्कुल सीधा जो है वो खड़ा हो गया इस तरीके से, तो टांगे जो है बॉडी से दूर जा रही तो सारा ब्लड ग्रेविटी की वजह से नीचे आएगा लोअर बॉडी में। जब वो लोअर बॉडी में आएगा तो पीरियड कम हो जाएगा आपका। वैसे ही वेलसेल्वा में ये होता है कि अब पेशेंट को कहते हैं कि वो कंप्लीट एक्सपिरेशन करे, सांस को बाहर निकाले, लेकिन अपने माउथ को और अपने नाक को बंद कर दे ताकि हवा बाहर नहीं निकल सके और बॉडी एक्सपायरेट कर रही हो। वो हवा, वो एयर ब्रेथ वो बाहर नहीं निकलनी चाहिए माउथ से या कान से, नाक से, सॉरी, वो बाहर नहीं निकलनी चाहिए। तो प्रेशर अंडर बॉडी के बिल्ड होता है। जब वो प्रेशर बिल्ड होता है तो क्योंकि इंट्रा थोरेसिक प्रेशर जो है वो बढ़ जाता है तो कम हो जाता है, इंट्रा थोरेसिक प्रेशर कम हो जाता है और सारी जो कंट्रैक्शन है वो पूरी हो रही होती है सारी वेसल्स के दौरान। क्योंकि अगर एक पेशेंट ने एक्सपायरेट किया हुआ है लेकिन मुसलसल वो अभी होल्ड करके बैठा हुआ है, उसको हवा बाहर नहीं जा रही, तो प्रेशर बढ़ जाएगा, ऑक्सीजनेट जो सारी वेसल्स है जो हार्ट की तरफ जा रही है वो सारी कंप्रेस हो जाएंगी और पीरियड कम हो जाएगा। ये मैकेनिज्म आप याद रख सकते हो। पीरियड का ताल्लुक वॉल्यूम से होता है, ये आपको बता दिया गया है पहले। एक मैन्यूवर रह गया है वो है इंस्पिरेशन का। अब इंस्पिरेशन में ये होता है कि जब आप इंस्पायर करते हैं तो वॉल्यूम बढ़ता है लंग्स का, तो वॉल्यूम बढ़ता है तो आप उसको ऐसे याद रख सकते हैं कि वॉल्यूम बढ़ेगा तो ज़्यादा से ज़्यादा वेनस रिटर्न आएगा राइट हैंड साइड, क्योंकि रिटर्न का ताल्लुक राइट हैंड साइड पे होता है और कॉन्ट्रैक्शन का ताल्लुक लेफ्ट हैंड साइड पे होता है। तो जब भी रिटर्न की बात होगी या रिटर्न बढ़ने की बात होगी तो आप राइट हार्ट को हमेशा कंसिडर करेंगे। इंस्पायर करते वक्त वॉल्यूम बढ़ता है थोड़ा सा कैविटी का, ज़्यादा से ज़्यादा वेनस रिटर्न को अकोमोडेट करते हैं, और जब आप वेनस रिटर्न की बात करें तो राइट हार्ट की बात करेंगे, तो इस तरीके से आप उसको याद रख सकते हैं। ये कुछ स्मार्ट तरीके हैं इन चीज़ों को याद रखने के, वरना तो ये मेमोराइजेशन है पूरी। अच्छा, ये बात याद रखनी है कि ये मर्मर्स के ऊपर क्या इफेक्ट आता है बने वर्ड से, जो कि क्लिनिकल पॉइंट है इसका, पेपर में यही टेस्ट फेल था। अब अगर आपको ये वाला कॉलम याद है पूरा तो आप इसको आराम से कर सकते हैं, क्योंकि इसका एक आसान तरीका वो ये है, मैं आपको बता सकता हूँ, वो ये है कि जब ब्लड ज़्यादा होता है, जब ब्लड ज़्यादा होगा हार्ट के अंदर, यानी पीरियड ज़्यादा होगा, हार्ट का वॉल्यूम ज़्यादा होगा, तो उससे जो है सारे मरमर बढ़ेंगे, यानी सारे मरमर्स का जो साउंड होगा वो बढ़ेगा, वो लाउड होगा। ठीक है, एक्सेप्ट उसकी दो एक्सेप्शन है। एक तो हाइपरट्रोफिक कार्डियोमायोपैथी हो गई, और
एक आपकी माइटल वॉल्व प्रोलैप्स। इन 2 को छोड़ के बाकी जितने भी मर्मर्स हैं वो सब उन सब की आवाज़ बढ़ेगी, या फिर इसको इंग्लिश में वो ऐसे लिख सकते हैं कि मर्मर वर्स होगा जब लेफ्ट वेंट्रिकल में या हार्ट के अंदर वॉल्यूम ज़्यादा होगा, और जब वॉल्यूम कम होगा तो उनकी आवाज़ कम होगी, मर्मर बेहतर होगा। मर्मर बेहतर होने का मतलब होता है कि आवाज़ कम आएगी। मर्मर वर्स होने का मतलब होता है कि आवाज़ ज़्यादा आएगी। ब्लड कम होगा तो मर्मर बेहतर होगा, आवाज़ उसकी कम आएगी। ये सबके ऊपर अप्लाई होता है। तो हाइपोट्रोफिक कार्डियोमायोपैथी के इसमें ये होगा कि जिन-जिन मल्टीवर्स इसके अंदर उल्टा हो जाएगा। अगर ब्लड बढ़ेगी, अगर ब्लड बढ़ेगी बढ़ेगी मैं इसको बी से लिख रहा हूँ, उससे क्या होगा से एचसीएम का या इस हाइपोट्रोफिक कार्डियोमायोपैथी का जो मर्मर है वो कम हो जाएगा। क्योंकि ज़्यादा ब्लड सेप्टम को पुश करता है, सेप्टम बड़ा हो जाता है, एसिमेट्रिकली उसकी थिकनिंग हो जाती है। तो जब ज़्यादा ब्लड होता है तो वो ज़्यादा फोर्स के साथ उसको पुश करता है, तो ऑब्स्ट्रक्शन कम हो जाती है और मर्मर कम हो जाता है। जब ब्लड कम होती है तो वो उस ऑब्स्ट्रक्शन को पुश नहीं कर पाता इतना, ऑब्स्ट्रक्शन बरकरार रहती है और मर्मर ज़्यादा उसका आवाज़ आ पाता है। माइटल वाल्व प्रोलैप्स का ये सिस्टम है कि अ, जितना कम वॉल्यूम होता है, माइटल वाल्व प्रोलैप्स जो है उतना ज़्यादा बढ़ता है। और इसका भी यही सिस्टम है कि अगर ब्लड ज़्यादा होगी मिसाल के तौर पे, तो ब्लड ज़्यादा है हार्ट के अंदर, तो माइटल वाल्व प्रोलैप्स कम उसी वजह से होता है कि प्रोलैप्स में जो उसके लीफलेट्स होते हैं वो लूज़ होते हैं एक तरीके से, उनके अंदर डिफेक्ट होता है। जब ज़्यादा ब्लड होगा ना तो हार्ट की वॉल्स स्ट्रेच होते हैं, तो जिन लीफलेट्स में ज़्यादा डिफेक्ट है वो थोड़ी सी स्ट्रेच हो जाएंगी, वो स्ट्रेट हो जाएंगी। मिसाल के तौर पे प्रोलैप्स इस तरीके से लीफलेट्स होती है और ये की मूवमेंट इस तरफ होती है एट्रियम की तरफ, जब कॉन्ट्रैक्शन होती है, जब ये हार्ट की वॉल्स, तो अगर वो वॉल्स स्ट्रेच हो जाए ज़्यादा ब्लड की वजह से, तो ये इस तरीके की हो जाती है। तो आप देख सकते हैं कि ये जब इस तरीके की हो जाएंगी, समझाने के लिए कह रहा हूँ, वैसे ये रियलिटी में नहीं होता। तो जो मूवमेंट है वो थोड़ी सी कम हो जाएगी, वो थोड़ी सी कम हो जाएगी और मरमर जो है वो कम हो जाएगा। तो ये एक तरीका याद रखने का माइटल वाल्व प्रोलैप्स में। तो ये सारा यहाँ पे लिखा हुआ है, आप इसको पढ़ सकते हैं खुद ही। पर यहाँ पे ये सारा सिस्टम अच्छा, एओर्टिक स्टेनोसिस का भी एक एओर्टिक स्टेनोसिस की सिर्फ एक एक्सेप्शन वो ये है कि एओर्टिक स्टेनोसिस भी कम होता है जब आफ्टर लोड बढ़ता है। अम, ये थोड़ा इस रूल से डिविएट हो रहा है कि आफ्टर लोड बढ़ेगा तो ब्लड कम होगी, तो मरमर जो है वो कम होना चाहिए, लेकिन यहाँ से ये बढ़ कैसे, अब ये बढ़ कैसे रहा है सही कैसे ना, मतलब कि अगर हम ब्लड कम करेंगे तो मरमर कम होना चाहिए, तो यहाँ पे बढ़ कैसे रहा है। इसी वजह ये कि एओर्टिक स्टेनोसिस में एओर्टिक स्टेनोसिस में से क्या होगा कि अगर आप आफ्टर लोड बढ़ाएंगे तो आफ्टर लोड बढ़ने से ब्लड कम हो जाएगी और उसूलन जो एओर्टिक स्टेनोसिस है उसको हमारे रूल के मुताबिक बढ़ना चाहिए था, लेकिन वो कम हो जाता है। इसे भी एक्सेप्शन है। एओर्टिक स्टेनोसिस कम इसलिए होता है क्योंकि आफ्टरलोड जब बढ़ता है तो वॉल्व के बॉडी का प्रेशर बढ़ जाता है, तो वॉल्व आसानी से खुल जाता है। जो एओर्टिक वॉल्व होता है, कम प्रेशर उस पर प्रेशर के ऊपर प्रेशर ग्रेडियंट कम हो जाता है ना, यानी कि असल में वेंट्रिकल में ज़्यादा प्रेशर होता है, बॉडी में कम होता है। जब उन दोनों के दोनों साइड पे प्रेशर इक्वलाइज हो जाएगा या कम हो जाएगा तो बर्नर की आवाज़ कम हो जाएगी। प्रेशर जो इक्वलाइज हो जाता है, अब लिखा हुआ है कि ट्रांसवर्टिक प्रेशर जो है वो ग्रेडियंट कम हो जाता है, ग्रेडियंट कम हो जाता है, तो इस वजह से ये ईजी हो जाता है। ये लेकिन आपसे टेस्ट नहीं किया जाएगा अलग तरीके से। आपको हाइपरट्रोफिक कार्डियोमायोपैथी याद होनी चाहिए और आपको जो है वो माइटल वाल्व प्रोलैप्स याद होना चाहिए। मैं यहाँ पे बात माइटल वाल्व प्रोलैप्स आपको याद होना चाहिए, बाकी सब सेम ही है। इंस्पिरेशन से अगर कोई मरमर बढ़ रहा है तो वो राइट साइडेड मरमर है,
अगर सवाल में वो आपसे कहते हैं कि वॉल्व का किसी भी वॉल्व का मरमर है होलोसिस्टोलिक डायस्टोलिक वगैरह वगैरह, और वो इंस्पिरेशन से बड़ा है, तो ये समझ जाए कि वो राइट साइडेड कोई वॉल्व है, ना तो हार्मोनिक है ना तो ट्राइकस्पिड। ये बहुत इंपॉर्टेंट है।